पाणीपाग विभागर बड़ सूचना राज्य को आसुची प्रबल वर्षा लघुचाप नेउची भीषण रूप उपकूल को मुहाउची प्रभाव में ओडिशा रे आगकू आरंभ हेबो बिजुली घड़घड़ी सह प्रबल वर्षा 24 घंटा 15 जिला को जारी हला येलो वार्निंग बालेश्वर सह 15 जिले में हेबो भयंकर कालबैशाखी जनित वर्षा वज्रपात एपटे पाणीपाग विभाग कहूची राज्य में गुरुवार दिन भीषण वर्षा सांगकू वज्रपात लगी रहिबो अपराह्न प्राय अंचल में भयंकर कालबैशाखी जनित वर्षा वज्रपात देखा मिलिबो बालेश्वर भद्रक जाजपुर केउझर मयूरभंज केन्द्रापड़ा घड़घड़ी सह वर्षा रहिबो 40 ରୁ 50 किलोमीटर बेगर पवन बहिबा सह अनेक स्थान में घूर्णिझड़ नहीं चेतावनी रखिला आंचलिक पाणीपाग केन्द्र अपरपक्षे भारतीय पाणीपाग विभाग आगामी 5 दिन येलो वार्निंग सतर्कता सूचना जारी करछि जोथिरे ओडिशार विभिन्न जिले में विच्छिन्न अंचल में वज्रपात सहित बिजुली घड़घड़ी पवन रहिबार पूर्वानुमान करा जायछि। एही सतर्कता सूचना मे 14 ରୁ 18 पर्यंत जारी करा जायछि। मुख्यतः अपराह्न एवं संध्या मध्य झड़ वर्षा हेबार संभावना करछि पाणीपाग केन्द्र। तबे नजर पकांतु कोन रहिछि आजिर पाणीपाग को नै बड़ अपडेट 24 घंटा केउ सब जिला मानकु बिजुली घड़घड़ी वज्रपात सांगकू बालेश्वर सह केउ 6 जिला को भयंकर कालबैशाखी नहीं सतर्क रहा कहगला। तो वीडियो को संपूर्ण देखा पूर्व निश्चय चैनल को सब्सक्राइब कर रखिथांतु शेयर करंतु एवं कमेंट करिया जमा भी भूलंतु नहीं। तो भारतीय पाणीपाग विभाग सूचना कहूँ दक्षिण पश्चिम बंगोपसागर सृष्टि होइथिबा लघुचाप क्षेत्र उत्तर पूर्व दिग को गति करुछि जहाँकि दक्षिण पश्चिम बंगोपसागर लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होइथिबा नै सूचना आगरु दिया जाइथिबा बेले यह उत्तर श्रीलंका उपकूल रे रहिछि। एही लघुचाप आसंता 48 घंटा मध्य अधिक घनीभूत हेबार संभावना रहिछि एवं एक अवपात क्षेत्र रूप नहीं उपकूल को मुहाइब। यार प्रभाव में तमिलनाडु समेत यार पार्श्ववर्ती अंचल गुड़िक प्रबल अति प्रबल वर्षा आगक देखा मिलिबो। ओडिशा रे मध्य कालबैशाखी प्रभाव में वर्षा जारी रहिबो। 14 ରୁ 18 तारिख मध्य राज्यर अनेक स्थान को वर्षा वज्रपात बिजुली घड़घड़ी साग घूर्णिझड़ नहीं चेतावनी रखिछि पाणीपाग विभाग। तेज बंगोपसागर में लघुचाप सृष्टि होगा फल षोल आसुछि एथर मौसुमी देखा मिलिबो मौसुमी वर्षा प्राक मौसुमी प्रभाव में वर्षा हेबो एवं मौसुमी आसिले राज्य में दक्षिण पश्चिम मौसुमी वायु प्रभाव में आगक वर्षा रहिबो। 16 ରେ पहुंचीबो दक्षिण पश्चिम मौसुमी वायु दक्षिण बंगोपसागर छुईबो मौसुमी संपूर्ण अंडमान निकोबर द्वीपपुंज को छुईबो। यह 10 दिन पर केरल पहुंचीबो मौसुमी एने पाणीपाग विभाग सूचना जारी होइथिबा बेले यार प्रभाव में राज्य में कालबैशाखी जनित वर्षा 18 तारिख पर्यंत देखा मिलिबो। आज उत्तर उपकूल जिलार प्राय अंचल में घड़घड़ी सह वर्षा वज्रपात लगी रहिबो। 24 घंटा 15 जिला को जारी होइछि येलो वार्निंग। केउझर मयूरभंज बालेश्वर भद्रक जाजपुर और केन्द्रापड़ा को सतर्क रहा कहुଯାଇଛି। घूर्णिझड़ सांगकू बिजुली घड़घड़ी वज्रपात लगी रहिबो। 50 किलोमीटर बेगर समस्त जिले में बहिबो पवन एवं गजपति गंजाम नयागढ़ खोर्धा पुरी जगतसिंहपुर कटक ढेंकानाल अनुगुल को येलो वार्निंग दैछि आंचलिक पाणीपाग केन्द्र। 30 ରୁ 40 किलोमीटर बेगर बहिबो पवन बिजुली घड़घड़ी वज्रपात रहिबो। अनेक स्थान में हालुकारु मध्यम धरणर वर्षार संभावना करछि आंचलिक पाणीपाग केन्द्र।